कैसे एक बच्चे के सलाम ने चर्च के पादरी को मुसलमान बना दिया। ब्रिटेन के रहने वाले एक कैथोलिक चर्च के पादरी और मजहबी टीचर करीब 40 साल की उम्र में छुट्टियां बिताने मिस्र गए। कायरो की एक सड़क पर उन्होंने एक गरीब बच्चे को जूते साफ करते हुए देखा। जैसे ही वह उसके पास से गुजरे, बच्चे ने मुस्कुराकर कहा, अस्सलामु अलैकुम। यह सलाम सुनकर वह हैरान रह गए, क्योंकि ब्रिटेन में पूरी जिंदगी गुजारने के बावजूद किसी मुसलमान ने उन्हें कभी इतने प्यार और अपनापन के साथ सलाम नहीं किया था। उस बच्चे की मासूमियत और अच्छे अखलाक ने उनके दिल पर गहरा असर डाला। इसके बाद उन्होंने नमाज, कुरान और इस्लाम को ध्यान से समझना शुरू किया। धीरे धीरे उनकी सारी गलतफहमियां दूर हो गईं और आखिरकार उन्होंने इस्लाम कबूल करके अपना नाम इदरीस तौफीक रख लिया। हालांकि आज वह इस